Hello students, how are you all? This is Amar Kumar welcoming you all in my YouTube channel Study Point Ask Me. In my last video, I taught you about the making of nationalism in Europe. And with this video, I am going to teach you about the age of revolution from 1830 to 1848. Students, this is whatever I am teaching you in chapter. All the topics which I am giving you are very, very important according to your exam point of view. So, listen my all the videos related to this chapter and try to learn the things which I am going to give to you. That will be much beneficial for your examination. So, let's start this topic today. Before starting this topic, I want to make something. रिवाइज मैं आप लोगों को कुछ रिवाइज करवा देना चाहता हूँ. हियर आई हैव गिवन अ टाइमलाइन अप टू हियर व्हाट वी हैव रेड. अभी तक हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा वो थोड़ा सा हम लोग रिवाइज कर लेते हैं, देख लेते हैं. टिल नाउ वी हैव रीड अबाउट द फ्रेंच रिवॉल्यूशन. इट वॉज ऑल्सो रीड इन क्लास 9 ऑफ स्टूडेंट्स. क्लास 9 में आप लोगों ने फ्रेंच रिवॉल्यूशन के बारे में डीपली पढ़ा होगा. अगर किसी स्टूडेंट्स कोई ऐसा है जो आप फ्रेंच रिवॉल्यूशन के विषय में थोड़ा शायद भूल गए हो तो आप मेरे वीडियोस को देख सकते हैं. मैंने फ्रेंच रिवॉल्यूशन पे वीडियोस आप लोगों को दिया है, वहाँ आप उन वीडियोस को देख करके आप उसको दोबारा रिकॉल कर सकते हैं. तो फ्रेंच रिवॉल्यूशन विच टुक इन द ईयर 1789, देन आफ्टर द नेपोलियन टुक पावर इन 1804, और फिर 1804 में है ना नेपोलियन जो है वो क्या हुआ, पावर में आया. देन आफ्टर द कंजर्वेटिव्स टू पावर इन 1815, और फिर 1815 में कंजर्वेटिव्स जो है वो पावर में आए आफ्टर डिफीटिंग द नेपोलियन इन द बैटल ऑफ वाटरलू. देन द कंजर्वेटिव एरा 1815 से लेके 1830 तक, ये पूरा जो समय है वो कंजर्वेटिव्स के पीरियड टाइम पीरियड का रहा. एंड देन लास्ट रिवॉल्यूशन फ्रॉम 1830 टू 1840. Students, this is what we are going to read in this topic. इस टॉपिक में आपको मैं यही पढ़ाने जा रहा हूँ, है ना? Conservatives era के बाद 1815 से 1830 में जब conservatives के era हुआ, उसके बाद जो कुछ revolutions activities हुए हैं, है ना? उस विषय में 1830 से 1848 की गतिविधियों के विषय में मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ. It was led by the liberal nationalists. और ये पूरा revolution जो है, वो किनके द्वारा lead किया जा रहा था? It was led by the liberal nationalists. As like before, this topic is also divided. मैंने इस topic को भी कुछ parts में divide कर दिया है. Here you can see, है ना? This topic will be in 6 parts. First one is the age of revolution introduction. Small introduction I will give you on this age of revolutions. Second, the July revolution. Third point is the Greek War of Independence. It was from 1821 to 1832. Fourth point, I will deal about the romantic imagination and national feeling. Fifth one is the hunger, hardship and the popular revolt. Sixth one is the February revolution which took part in 1848. And the last one will be the revolution of liberals. So these are the points which I am going to deal in this topic. In this first section, the age of revolution and introduction, the first point here, student, in Italy and the German states, Italy or German states where conservatives were trying to consolidate their power, जहाँ पर conservatives जो है वो अपने power को consolidate करना, यानी अपने power को बढ़ाना चाह रहे थे, liberalism and nationalism came to be associated with revolution. वहाँ क्या हुआ कि liberalism और नेशनलिज्म जो है वो रिवॉल्यूशन के रूप में सामने आए, उनका विरोध करने लगे. किनका विरोध कर रहे थे? कंजर्वेटिव्स का विरोध कर रहे थे. सेकंड पॉइंट, द रिवॉल्यूशनरी ग्रुप्स वेयर आल्सो फॉर्मड इन द ऑटोमन एम्पायर, आयरलैंड, पोलैंड एटसेट्रा, है ना? कई जगह पर पूरे यूरोप में कई अलग अलग जगह पर अलग अलग स्टेट्स अलग अलग रीजन में कुछ रिवॉल्यूशनरी ग्रुप्स का फॉर्मेशन हुआ, है ना? दीज फॉर्मेशंस वेयर यू कैन सी इन ऑटोमन एम्पायर, आयरलैंड एंड पोलैंड. Also, third point, these revolutions were done by the liberals. अब ये revolution जो है वो किनके द्वारा किया जा रहा था?
लिबरल्स के द्वारा, who belong to educated middle class, जो belong करते थे educated थे और वो belong करते थे middle class से. In making of nationalism in Europe in my last video, I have described about the middle classes. मैंने अपने पिछले videos में इस middle classes के विषय में आपको already बता चुका हूँ. Next point is in July 1830. Listen students carefully. In July 1830. फर्स्ट अपराइजिंग टू प्लेस इन फ्रांस. पहला है ना, पहला रिवॉल्यूशन फ्रांस में कब हुआ था, 1789 में. उसके बाद फिर इन जुलाई 1830 अगेन एन रिवॉल्यूशन टू प्लेस इन फ्रांस वेयर बॉर्बन किंग वाज थ्रोन बाय द लिबरल्स. जहां बॉर्बन किंग्स को लिबरल्स के द्वारा क्या कर दिया गया, हटा दिया गया. नेक्स्ट पॉइंट इज द कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्ची वाज इंस्टॉल्ड विद लुईस फिलिप एट इट्स हेड. और कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्चीज को दोबारा वापस लाया गया और इस बार हेड किसको बनाया गया, लुईस फिलिप को. लुईस फिलिप वाज मेड इट्स हेड. एंड नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज जुलाई रिवॉल्यूशन लेड टू द डिवीजन ऑफ द बेल्जियम फ्रॉम नीदरलैंड. और फिर जुलाई रिवॉल्यूशन होता है और जुलाई रिवॉल्यूशन का रिजल्ट ये होता है कि बेल्जियम जो है वो नीदरलैंड से अलग हो जाता है. नीदरलैंड को डिवाइड कर दिया जाता है, बेल्जियम उससे क्या हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं. ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस व्हिच वाज टूक In year 1821, जो 1821 में हुआ था, mobilized the revolutionary feeling among the youth. उस समय जो युवा वर्ग के लोग जो थे, उनमें revolutionary sentiments को बढ़ाने में बहुत बड़ा रोल प्ले किया था the Greek War of Independence in 1821. Treaty of Constantinople, है ना? Constantinople की एक संधि हुई थी 1832 में. कब हुई थी? 1832 में. It recognized the Greece as independent nation, जिसका result ये हुआ कि Greece को एक independent nation घोषित कर दिया गया. Sorry students, Europeans be careful. ऐसा मैं नहीं कर रहा हूँ. One of the famous person, Duke Metternich का कहना था कि when France sneezes, The rest of Europe catches cold. इनका कहना था कि जब फ्रांस छींकता है तो पूरे यूरोप को सर्दी हो जाती है. ठीक है, मेरा यहाँ ये छींकने का अर्थ ये था, मैं इस बात को आपको बताना चाह रहा था. इनका कहना था कि फ्रांस अगर छींक दे तो पूरे यूरोप को सर्दी हो जाए. इस कथन से वो ये समझाना चाह रहे थे कि इस पूरे यूरोपियन रिवोल्यूशनरीज एक्टिविटीज में फ्रांस का रोल जो है बहुत इंपॉर्टेंट है. इसका अर्थ यह है कि फ्रांस में अगर किसी भी प्रकार की कोई भी गतिविधि होती है, एक छोटी से छोटी गतिविधि भी होती है, तो उसका असर पूरा यूरोप पे पड़ता है. इसी बात को बताने के लिए उन्होंने है ना इस तरह के शब्दों का उपयोग किया कि व्हेन फ्रांस नीजेस द रेस्ट ऑफ यूरोप कैचेस कोल्ड. आफ्टर फिनिशिंग द फर्स्ट पॉइंट, हियर इज द सेकंड वन, बी द July Revolution. July Revolution took place in 1830. It was also known as the second French Revolution after 1789. Class 9 में हमने पढ़ा था French Revolutions के विषय में, है ना, which was took in 1789. वो कब हुआ था? 1789. And this is also the July Revolution is also known as the second French Revolution which took place in 1830. It marked a shifting of power from a constitutional monarchy. यहाँ क्या हुआ कि इस revolutions में हमने देखा कि constitutional monarchy, यानी कि ऐसा monarchical form of government जो कैसा था, संवैधानिक था, वहाँ से power जो है वो shift होकर के चला गया monarchical government Bourbon rule के पास, है ना? अब यहाँ पर Bourbon rule जो है वो सारा power gain कर ली. Third point is It gained the replacement of the principle of hereditary. यहाँ जो एक सिद्धांत था hereditary का, यानी कि जैसे hereditary का मतलब हो गया वंश, एक के बाद एक, जैसे आज मैं राजा हूँ, कल को मेरा बेटा होगा, फिर मेरे बेटा का बेटा होगा, तो इस तरह का एक hereditary principle था, rights था, ठीक है, which was replaced by a popular sovereignty. अब वो चीज क्या हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, अब ऐसा चीज नहीं चलेगा. Next point is overthrew King Charles X, which was from Bourbon monarch. है ना? He was a Bourbon king. इसको क्या हुआ? गद्दी से हटा दिया गया.
who had been restored to power after the Treaty of Vienna 1815. जो वियना के ट्रीटी के बाद after the Treaty of Vienna 1815 Treaty of Vienna के बाद जो है वो राजगद्दी पर बैठा बॉर्बन मोनार्की के रूप में कौन किंग चार्ल्स 10 he was thrown away. Last one is this revolution influences the people of Belgium. अब इस रिवॉल्यूशन से किसको फायदा हुआ बेल्जियम को है ना to gain the independence from the United Kingdom of Netherlands. इस रिवॉल्यूशन का फायदा ये हुआ कि बेल्जियम जो है वो नीदरलैंड से अलग हो गया. After completing the July Revolution, here is the third one, the Greek War of Independence. अब यहाँ पर ग्रीस जो है वो अपने आजादी की लड़ाई लड़ रही है ना ये this took place from 1821 to 32. Greece had been the part of Ottoman Empire since 15th century. 15वीं शताब्दी से लेकर के Ottoman Empire का एक हिस्सा रहा है ग्रीस. Also commonly known as the Greek Revolution. और जो ये Greek War of Independence देख रहे हैं आप स्टूडेंट, this was also known as the struggle for revolution. है ना? It was also known as the Greek Revolution. It was also known as Greek Revolution. किसके खिलाफ? Against the Ottoman Empire. Third one is the struggle for revolution nationalism in Europe in 1821. जो struggle, जो वहाँ के लोग जो struggle कर रहे थे, revolutionaries activities में part ले रहे थे, अपने independence के लिए sparked the struggle amongst the Greeks. है ना? एक ऊर्जा का संचार किया, लोगों में एक energy दिया और वो Ottoman Empire के खिलाफ पूरे जोश पूरे एनर्जी के साथ उनका सामना किया. नेक्स्ट पॉइंट इज ऑल ओवर द यूरोपियन कॉन्टिनेंट द सपोर्टर्स हैड सिंपैथीज फॉर द एंशिएंट ग्रीक कल्चर. पूरे यूरोप से है ना, पूरे यूरोपियन कॉन्टिनेंट से अलग अलग पार्ट से कई सपोर्टर्स थे जो ग्रीक एंशिएंट ग्रीक कल्चर को सपोर्ट कर रहे थे, उनके प्रति उनकी सहानुभूति थी. Poets and the artists lauded the Greece as a cradle of European civilization. कई poets और artists ने भी है ना ग्रीस को European civilization का एक बहुत ही अहम हिस्सा बताया है. And mobilized the public opinion against the Muslim Empire. और कई public opinions को उन्होंने mobilize किया. Mobilize करने का मतलब है अलग अलग parts तक पहुंचाना है ना, उसको expand करना. तो उनके thinking है ना, उनके जो सोच विचार थे, उनका जो फीलिंग्स था, वो सभी चीजों को उन्होंने क्या किया, मोबिलाइज किया थ्रू आउट द यूरोप, पूरे यूरोप में किनके खिलाफ, मुस्लिम एम्पायर. ये मुस्लिम एम्पायर हम किनकी बात कर रहे हैं, वी आर टॉकिंग अबाउट द ऑटोमन एम्पायर. एंड द नेक्स्ट पॉइंट इज द इंग्लिश पोएट लॉर्ड बायरन. यहाँ ध्यान दीजिएगा बच्चे, ये क्वेश्चन जो है वो कई बार आपको वन वर्ड या कह सकते हैं कि वन मार्क्स क्वेश्चन में पूछा जा सकता है. एक इंग्लिश पोएट थे है ना, इंग्लिश पोएट नेम वाज लॉर्ड बायरन. ही ऑर्गेनाइज द फंड्स, उन्होंने फंड्स ऑर्गेनाइज किया, पैसे इकट्ठा किए. एंड लेटर वेंट टू द फाइट इन द वॉर, और फिर बाद में वो युद्ध में चले गए, वेयर ही डाइड ऑफ फीवर इन 1824. और फिर बाद में उसी युद्ध के दौरान में ही उनकी 1824 में मृत्यु हो गई. एंड द लास्ट पॉइंट इज फाइनली अ ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल इन 1832. और 1832 में एक ट्रीटी साइन हुआ, इट वाज नेम्ड एज द ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल, रिकॉग्नाइज्ड द ग्रीस एज एन इंडिपेंडेंट नेशन. और 1832 में इस ट्रीटी के अनुसार ग्रीस को एक इंडिपेंडेंट नेशन घोषित कर दिया गया. This is all we have from the Greek War of Independence from 1821 to 1832. After dealing the Greek War of Independence, we have the romantic imagination and the national feeling. First of all, you have to understand what you mean by the romanticism. Romanticism means यहाँ कोई romance से नहीं है students. Romanticism means a cultural movement. ये एक cultural movement है. Developed a particular form of national sentiment. जो आपके अंदर एक पार्टिकुलर एक अलग डिफरेंट टाइप ऑफ नेशनल सेंटीमेंट्स को क्रिएट करते हैं. ठीक है, नेक्स्ट, नेशनलिज्म डिड नॉट डेवलप थ्रू द वॉर एंड द टेरिटोरियल एक्सपेंशन ओनली. नेशनलिज्म को हम लोग वॉर और टेरिटोरियल एक्सपेंशन के थ्रू ही सिर्फ नहीं उसको एक्सपेंड कर सकते हैं. नेशनलिज्म को एक्सपेंड करने का और भी कई दूसरे तरीके हैं है ना. वन ऑफ देम वॉज रोमांटिसिज्म,
culture also play an important role in forming the idea of nation. आपके अंदर nations के ideas, उसके sentiments, उसके feelings को generate करने का एक important role play कर सकता है कौन? Culture. ठीक है, कल्चर भी जो है वो एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है फॉर फॉर्मिंग द आइडिया ऑफ नेशन. नेक्स्ट थ्रू आर्ट. अब वो आप किस तरह से करेंगे, किन की मदद से करेंगे? थ्रू द आर्ट, पोएट्री, म्यूजिक एंड स्टोरीज व्हिच आल्सो हेल्प टू एक्सप्रेस एंड सेव द फीलिंग ऑफ नेशनलिज्म. ये सभी कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो नेशनलिज्म के फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने में, उसको एक शेप देने में मदद करते हैं. पीपल हु कंट्रीब्यूटेड टू दिस, है ना, और ऐसे जो लोग जो आर्ट, पोएट्री, म्यूजिक, स्टोरीज के थ्रू कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, दे वेयर कॉल्ड एज द रोमांटिक आर्टिस्ट. उन्हें क्या कहा जाता था? उन्हें हम लोग रोमांटिक आर्टिस्ट कहते थे. दे फोकस्ड ऑन द इमोशन. वो किन चीजों पे फोकस करते थे? इमोशन, इंस्टिंक्ट्स एंड द मिस्टीरियस हार्टबीट्स. इन सभी कुछ ऐसे सेंटिमेंट्स हैं जिन पर इनका टोटली फोकस हुआ करता था. एंड देन आफ्टर द नेक्स्ट पॉइंट इज the language also played an important role in the developing the nationalist sentiments. Nationalist sentiments को develop करने का, है ना, language का भी एक बहुत बड़ा important role रहा है. Polish language was forced out of the school due to the Russia's dominance. कई जगह ऐसा था, अब चूंकि वहाँ पर Russian का dominance था, Russian power में थे, तो कई schools से Polish language को क्या कर दिया गया? हटा दिया गया था. But लेकिन Poland began to use the language as a weapon of national resistance. लेकिन Poland के लोग जो है, क्योंकि उन्हें mostly यही language आ रहा था, अब Russian तो कह रहे थे कि अगर आप Polish language use करते हैं तो you will be thrown out of the country. But they are using this language as their weapon, है ना, हथियार के रूप में Polish के लोग जो है, Poland के लोग जो है वो Polish भाषा को उपयोग कर रहे थे. Polish was used for the church assembly. कभी भी चर्च में कोई असेंबली हुआ, चर्च में लोगों को इकट्ठा किया गया, कोई असेंबली हुई, कोई मीटिंग्स हुई, या कोई रिलीजियस इंस्ट्रक्शंस दिए गए, तो उसमें भी किस भाषा का उपयोग किया जा रहा था? पोलिश लैंग्वेज का उपयोग किया जा रहा था. आफ्टर कंप्लीटिंग द रोमांटिक इमेजिनेशन एंड द नेशनल फीलिंग, वी हैव अनदर टॉपिक, हंगर, हार्डशिप एंड पॉपुलर रिवोल्ट. यूरोप इन 1830s, 1830 के दशक में क्या है कि बच्चों, यूरोप वाज इन अ ग्रेट इकोनॉमिक डिफिकल्टी. पूरे यूरोप में एक बहुत ही बड़ा आर्थिक संकट आया हुआ था, बहुत डिफिकल्टीज थे. बिकॉज ऑफ द फॉलोइंग, क्या कारण थे इस इकोनॉमिक डिफिकल्टीज के, है ना? फर्स्ट पॉइंट इज द ह्यूज एक्सपेंशन इन द पर कैपिटा पॉपुलेशन इन यूरोप. पर कैपिटा पॉपुलेशन में बहुत ज्यादा एक्सपेंशन किया जा रहा था, बहुत सारे पैसे खर्च किए जा रहे थे यूरोप में. सेकेंड पॉइंट इज The shifting of people from rural areas to urban areas. भारी मात्रा में जो लोग हैं वो rural areas से urban areas की ओर shift कर रहे थे to live in the overcrowded slums. वो क्यों जा रहे थे? Rural areas से urban areas में जा रहे थे in the search of work, है ना, काम की तलाश में. अब उस दौरान में क्या हुआ कि उस urban areas में बहुत ज्यादा लोग आ गए, तो वो slum areas में, है ना, झोपड़पट्टियों में या overcrowded buildings में, एक room में जहाँ दो चार पांच लोग रह सकते हैं, वहां 10-15 लोग जो है वो ओवरक्राउडेड रह रहे थे. नेक्स्ट पॉइंट इज द स्टिप कंपटीशन फ्रॉम द इंडस्ट्रियल इंग्लैंड ओवर द मशीन मेड आइटम्स. और एक बहुत ही तगड़ा कंपटीशन मिल रहा था पूरी यूरोप को, कहां से? एक इंडस्ट्रियल इंग्लैंड के थ्रू स्टिफ कंपटीशन देखने को मिला ओवर द मशीन मेड आइटम्स. अब क्योंकि इंडस्ट्रियलाइजेशन के वजह से इंग्लैंड के पास अत्याधुनिक मशीन थे, जिससे वो क्या कर रहा था, बेहतर किस्म के गुड्स को तैयार कर रहा था, जिसके वजह से क्या है कि पूरे यूरोप को इंग्लैंड कंपटीशन दे रहा था उस समय. द लास्ट पॉइंट इज द पुअर हार्वेस्ट. पुअर हार्वेस्ट यानी कि कल्टीवेशन जो है क्रॉप्स का वो अच्छा नहीं हो पाया, जिसके वजह से अनाज के पैदावार पर्याप्त मात्रा में ना होने की वजह से क्या हुआ कि लोग जो है ना, हंगर काफी डिफिकल्टी में चले गए, लोगों के पास खाने को भोजन नहीं था. तो इस तरह की ये सारी परेशानी जो है वो उस दौरान 1830s में पूरे यूरोप में देखने को मिला. लोग जो है वो भूखे मर रहे थे, उनके पास बहुत कठिनाइयों से जीवन जिया जा रहा था, और ये सारे कारण जो है वो कई रिवोल्ट्स को क्या हुआ, जन्म दिया. सो दिस इज ऑल फ्रॉम दिस टॉपिक, द हंगर, हार्डशिप एंड पॉपुलर रिवोल्ट. एंड नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज द फेब्रुअरी
revolution. February revolution was also known as the third French revolution. हमने अभी तक दो फ्रेंच रिवॉल्यूशन पढ़ा, फर्स्ट वन इन 1789, थर्ड वन 1830, एंड नाउ द थर्ड वन इज 1848. सो फेब्रुअरी रिवॉल्यूशन वाज आल्सो नोन एज द थर्ड फ्रेंच रिवॉल्यूशन. देयर वाज अनरेस्ट इन पेरिस ड्यू टू द फूड शॉर्टेज. पूरे पेरिस में, है ना, पूरे पेरिस क्या कहो कि पूरे फ्रांस, पूरे यूरोप की स्थिति बहुत खराब थी. हां, देयर वाज अ शॉर्टेज ऑफ फूड, फूड शॉर्टेज हो गए थे, एंड द वाइड स्प्रेड अनएम्प्लॉयमेंट, और भारी मात्रा में लोगों के पास जो है वो नौकरी नहीं थी. एक बहुत बड़ा पॉपुलेशन ऐसा था जिनके पास नौकरी नहीं थी. लुइस फिलिप फोर्स्ड टू फ्ली. अब लुइस फिलिप जिसके ऊपर जिम्मेदारी थी, वो क्या किया कि इन सभी परेशानियों को, इन सभी सिचुएशंस को कंट्रोल नहीं कर पाया और वो भाग गया. नेशनल असेंबली डिक्लेयर्ड द फ्रांस अ रिपब्लिक. अब वहां पर कोई अब कंट्रोल करने वाला है नहीं, तो नेशनल असेंबली ने क्या किया, फ्रांस को रिपब्लिक घोषित कर दिया. एंड द लास्ट पॉइंट आल्सो गारंटीड द सफ्रेज टू ऑल द एडल्ट्स. और साथ ही साथ नेशनल असेंबली ने क्या किया कि जितने भी एडल्ट्स मेल थे, जितने भी एडल्ट मेल थे अबव 21 इयर्स ऑफ एज, उन सभी को राइट टू वर्क और उनको साथ ही साथ राइट टू वोट का अधिकार दे दिया गया. मैंने फ्रेंच रिवॉल्यूशन में बच्चों आप लोगों को पढ़ाया था, ऐसे पुरुष जो 25 इयर्स ऑफ एज या 25 इयर्स प्लस के एज के लोग थे, सिर्फ उनको राइट टू वोट दिया गया था, और वो भी उनको जो टैक्स दे सकते थे. लेकिन यहाँ क्या हुआ कि 21 वर्ष से ऊपर के जितने भी पुरुष वर्ग के लोग थे, सभी को राइट टू वोट का अधिकार और राइट टू वर्क का अधिकार दे दिया गया. एंड हियर द लास्ट टॉपिक इज द रिवॉल्यूशन ऑफ द लिबरल्स. ये अभी तक जितने भी हम लोग रिवॉल्यूशनरीज एक्टिविटीज देख रहे थे, दिस होल रिवॉल्यूशनरीज एक्टिविटीज वेयर रन बाय लिबरल्स. सो द रिवॉल्यूशन इन फ्रांस बाय एजुकेटेड मिडिल क्लास, हियर द डिमांड फॉर द कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म वाज कंबाइंड विद द नेशनल यूनिफिकेशन. और अभी तक हमने देखा कि पूरे यूरोप में, फ्रांस में जो है वो मिडिल एजुकेटेड मिडिल क्लासेस के थ्रू जो है रिवॉल्यूशनरीज एक्टिविटीज रन हो रहे थे. उनके डिमांड्स जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म के साथ साथ अब जो है वो नेशनल यूनिफिकेशन की तरफ चल निकला. यानी कि अब वो किसी राष्ट्र के यूनिफिकेशन. इसके बाद आप देखोगे बच्चों द एज ऑफ रिवॉल्यूशन के बाद मेरा अगला टॉपिक जो होगा द यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी एंड इटली. तो अब लोगों के जो डिमांड्स थे वो नेशनल यूनिफिकेशन की तरफ थी. इन जर्मनी मेनी मिडिल क्लास प्रोफेशनल्स, है ना, जर्मनी में बहुत सारे मिडिल क्लास प्रोफेशनल्स थे, जैसे कि बिजनेसमैन हो गए, टीचर्स हो गए, आर्टिशंस हो गए. इन फ्रैंकफर्ट डिसाइडेड टू वोट फॉर ऑल जर्मन नेशनल असेंबली. इन सभी ने डिसाइड किया कि वो किसको वोट करेंगे, जर्मन नेशनल असेंबली को. एंड द लास्ट पॉइंट इज द फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट वॉज हेल्ड इन द सेंट पॉल. और फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट ऑर्गेनाइज किया गया कहां, सेंट पॉल चर्च, वेयर वुमेन वेयर ओनली द ऑब्जर्वर, जहां पर ऑब्जर्वर के रूप में सिर्फ कौन थी, महिलाएं थी. सो दिस इज ऑल वी हैव रीड टुडे इन द टॉपिक द एज ऑफ रिवॉल्यूशन. आई होप यू ऑल विल लाइक माय दिस वीडियो, यू ऑल विल वॉच माय दिस वीडियो प्रॉपरली, सो दैट यू विल गेन मच इंफॉर्मेशन एंड अंडरस्टूड दिस टॉपिक. उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा आज का ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा. मैं साथ ही साथ आप लोगों से बच्चों ये भी अपील करना चाहता हूँ कि आप मेरे वीडियोस को प्रॉपरली वॉच करें, ताकि आप जो मेरे द्वारा पढ़ाए गए टॉपिक्स है उसको बेहतर तरीके से समझ पाए. साथ ही साथ आप मेरे वीडियोस को देखें, उनको वॉच करें, उनको लाइक करें, और कमेंट सेक्शन पे लिखना ना भूलें. और कमेंट सेक्शन में आपको जो भी लगता हो, जैसा भी लगता हो, है ना, जो आप अपने विचार है आप वहाँ पर लिख करके व्यक्त कर सकते हैं. और also don't forget to share my videos to the other also. So this is all for today students. Remain healthy and fit. Thanks for watching my this video and thanks again.